69 को 3 भागों में इस प्रकार बांटे कि वे समांतर श्रेणी में हो जाए और उनके सबसे छोटे भाग का गुणनफल 483 होगा। देखिए 69 को 3 भाग में बांटना है और वो समांतर श्रेणी में होना चाहिए। अगर 69 को 3 से डिवाइड करेंगे तो बीच वाला भाग निकल जाएगा। जब 69 को 3 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा 23। अब पहला पद कौन सा होगा और अंतिम पद कौन सा होगा कैसे पता करेंगे? यहाँ देखिए गुणनफल 483 है, तो हम लोग ऑप्शन से इसको बना सकते हैं आसानी से। यहाँ पर 5 या 15, 5 इकाई अंक बन रहा है, यहाँ पर इकाई अंक 3 है, तो ये नहीं होगा। यहाँ देखिए 9 या 27, 7 बन रहा है, यहाँ 3 है, ये भी नहीं होगा। 7 या 21, 1 बन रहा है, ये भी नहीं होगा। यहाँ पर देखिए 3 1 3, इकाई अंक 3 बन रहा है, यहाँ भी इकाई अंक 3 है। तो हम लोग आसानी से इसको चेक करके आंसर लगा सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा।